हैप्पी दिवाली दोस्तों। आज है बड़ी दिवाली। जय माता रानी, जय गणेश जी, जय लक्ष्मी माता। सब पे कृपा बनाए रखना, अपना आशीर्वाद बनाए रखना। तो दोस्तों जय पितृ देवता इष्ट देवता। देखो सबको हैप्पी दिवाली। आज है बड़ी दिवाली। पूजा भी हो गई, मेरे सामने मंदिर है और यहाँ पे पितृदेवता हो गया। ठीक है दोस्तों, मिलती हूँ अभी थोड़ी देर में। ये सजा दिया सचिन ने घर।